सब्सक्राइब करें रिंकी गुप्तास किचन को। इसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक करें, जिससे हमारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते हैं। हेलो फ्रेंड्स, रिंकी गुप्तास किचन में आपका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मेरी इसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। आज मैं आपको एक ब्रेस्ट पिज़्ज़ा की रेसिपी बताने जा रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा, बनाने में बहुत ज़्यादा आसान होगा। मैं इसको बटर नान की तरह से बनाऊँगी और इसको पनीर टिक्के के साथ में बनाऊँगी। चलिएगा अब हम देखते हैं ये चीज़ी जो हमारा ये बटर नान वाला हमारा पिज़्ज़ा है एंड ये हमारा किस तरीके से तैयार होता है। चलिएगा अब मैं इसमें पड़ने वाले इंग्रेडिएंट आपको बता देती हूँ। ये ज़्यादातर सारे इसके इंग्रेडिएंट घर में आसानी से मिल जाते हैं। अगर आपके घर में भी अवेलेबल नहीं है तो मार्केट में भी बहुत ज़्यादा ईजिली मिल जाते हैं। अब आप देख सकते हैं ये मेरी 500 ग्राम मैदा है। इसके बाद में ये थोड़ा सा मेरा सॉल्ट है। इसके बाद में ये मेरी 1 टेबल स्पून शुगर है। ये मैंने हाफ टेबल स्पून मैंने ये बेकिंग पाउडर लिया है। अब मैं इसमें से हाफ टेबल स्पून से भी हाफ मैं इसमें ये खाने का सोडा डाल रही हूँ, जिसको हम खाने का सोडा और मीठा सोडा भी बोलते हैं, प्लस हम इसको सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। अब मैंने ये इसमें डाल दिया है। अब मेरी ये जो मैदा है इसमें मुझे इन सब सामानों को डालना होगा। अब आप देख सकते हो किस तरीके से मैं इसको बनाती हूँ। अब मैंने इसमें थोड़ा सा अपना नमक डाला है। नमक के साथ में मैंने इसमें शुगर भी डाल दी है। अब मैं इसमें अपना ये सोडा जो मैंने एक साथ मिक्स करा था वो भी मैंने इसमें ही डाल दिया है। अब मैं इसको पानी की सहायता से ईजिली गूंद लूँगी। और पानी फ्रेंड्स हमको ध्यान रखना चाहिए, जब हम कोई भी चीज़ मलते हैं थोड़ा थोड़ा पानी की मात्रा डालने से उस चीज़ में पानी की मात्रा ज़्यादा नहीं होती है। अब आप देख सकते हो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी कर डाल रही हूँ और इसको मल लेती हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरी ये मैदा मल चुकी है। अब इसको मलने के बाद में मैं इसमें 1 टेबल स्पून ऑयल डालकर इसे और अच्छे से गूंद लेती हूँ, जिससे मेरी ये मैदा अच्छे से स्मूथ ही बन जाएगी। और अब मैंने ऑयल डालने के बाद में इस मैदे को अच्छे से गूंद लिया है, जो कि मेरी काफ़ी स्मूथी हो चुकी है। इससे मेरी नान जो मैं पिज़्ज़ा बना रही हूँ बहुत अच्छा बनेगा। अब मैं इसको ढककर अराउंड 30 मिनट्स के लिए रख देती हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरा 30 मिनट्स हो चुके हैं। 30 मिनट्स के बाद अब ये मेरी मैदा पिज़्ज़ा नान बनने के लिए तैयार है। अब इसकी ऊपर टॉपिंग के पड़ने वाले इंग्रेडिएंट मैं आपको बता देती हूँ। ये मेरी पिज़्ज़ा सॉस है, इसके बाद में नमक है, फिर ये मेरी मोज़रेला चीज़ है जिसको मैंने ग्रेटेड कर लिया है। इसके बाद में ये मेरे चिली फ्लेक्स हैं, ये अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं आप। इसके बाद में ये ऑर्गेनो है। ऑर्गेनो से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसी से ही पिज़्ज़ा का पूरा टेस्ट आता है। अब आप देख सकते हैं मैं इसको किस तरीके से बनाऊंगी। अब आप देख सकते हैं ये मेरी मैदा है जो मैंने मलकर रखी थी 30 मिनट्स के लिए। इसमें से मैं एक लोई तोड़ लेती हूँ, जो मुझे एक मोटे से पेड़े के समान लेनी है। अब आप देख सकते हो मैंने इसे राउंड कर के गोल कर ली है, जैसे एक पेड़ा होता है। आप इसको किसी चाहे चकली पे बना रहे हो चाहे किसी भी जगह पर बना रहे हो, वहाँ पे हमें थोड़ा सा इसके लिए ऑयल लगा लेना है, जिससे मैदा मेरी चिपकेगी नहीं। फिर मैं थोड़ा थोड़ा अपनी फिंगर की हेल्प से इसको आप देख सकते हो फ्लैट कर दिया है मैंने। फ्लैट करने के बाद में इसमें मैं अपनी स्टफिंग फिल कर देती हूँ। स्टफिंग में मैंने इसमें मोज़रेला चीज़ जो ग्रेटेड किया हुआ था वो फिल करा है। इसके बाद में मैंने थोड़े से इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं, थोड़ा सा मैंने ऑर्गेनो डाला है। सॉल्ट मैंने इसमें डाला नहीं है क्योंकि मैदे में भी हमारा हल्का सा सॉल्ट था। इसके बाद में आप देख सकते हैं मैं इसको जिस तरीके से आप अपना स्टफ वाला पराठा होता है, हम स्टफ पराठे को जिस तरीके से फोल्ड करते हैं इस तरीके से मैं इसकी साइड्स लेकर पूरी तरह बंद कर देती हूँ। बंद करने के बाद में फ्रेंड्स अब मुझे इसे बहुत हल्के से हाथ से प्रेस करना है। फिंगर की ही हेल्प से इसे पूरी चपाती के बराबर का मेरे को बना लेना है। अब आप देख सकते हैं ये मेरी चपाती की तरीके से धीरे धीरे से पूरा फ्लैट हो गया है। वो आपकी चॉइस है, आपको इसको कितना थिक रखना है या कितना थिन करना है। ये फ्रेंड्स खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारा पिज़्ज़ा बनता है और बिल्कुल जिस तरीके से हमारा डोमिनो का ब्रेस्ट चीज़ पिज़्ज़ा आता है उस तरीके से इसका टेस्ट होता है।
बिल्कुल इसी तरीके से चीज़ी ये पिज़्ज़ा बनता है हमारा। अब आप देख सकते हो मैंने इसको पूरी तरीके से फ्लैट कर लिया है। फ्लैट करने के बाद में मैं इसे एक तवे पर बनाऊंगी। इसके लिए मैंने इसको पहले एक अपना नॉन स्टिक तवा लिया था जो कि हल्का सा गर्म कर लिया था। इसको मैंने तवे पर रख दिया है। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक तवा लिया है, आप इसकी जगह प्लेन तवा भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में आप देख सकते हैं मैं इसमें पिज़्ज़ा सॉस डाल रही हूँ। मैंने इसमें पिज़्ज़ा सॉस डाली है, आप इसकी जगह टमाटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं जो कि मेरी होममेड मैंने बनाई हुई है। मैं बाद में इसका लिंक दे दूंगी वीडियो के बाद में, आप वहाँ से मेरी इस वीडियो को देख सकते हैं। अब इस सॉस को लगाने के बाद में मैं इस पे अपनी ये जो मेरा पनीर टिक्का है, पनीर टिक्के की मैं इस पे टॉपिंग लगा रही हूँ। फ्रेंड्स मैंने इसमें पनीर टिक्का बनाना नहीं बताया है क्योंकि मैं इसका लिंक आपको वीडियो के बिल्कुल लास्ट में दे दूंगी। आप वहाँ से इसको मेरी वीडियो को देखकर आप पनीर टिक्का अपने घर पर बना सकते हैं। मैंने इस पिज़्ज़ा को पनीर टिक्के से बनाया है, आप इसको पनीर टिक्के की जगह और कोई भी इसके ऊपर भी टॉपिंग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये पिज़्ज़ा खाली पनीर टिक्का से ही बनेगा। इसके बाद में आप देख सकते हैं मैंने इस पे पूरी तरीके से अपना पनीर टिक्का लगा दिया है। पनीर टिक्का लगाने के बाद में मैंने इस पे थोड़ा सा हल्का सा अपना चिली फ्लेक्स डाल दिया है। चिली फ्लेक्स के बाद में मैं इस पे हल्का सा ये ऑरिगेनो डाल रही हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरा पिज़्ज़ा कितना सुंदर लग रहा है। इसे और सुंदर करने के लिए मैं इस पे थोड़ा सा अपना ये जो मेरी ग्रेटेड की हुई मोज़रेला चीज़ है इसके ऊपर से इसको डाल देती हूँ। ये फ्रेंड्स पिज़्ज़ा इतना टेस्टी बनेगा क्योंकि इसमें हमारी ऊपर से भी मोज़रेला चीज़ है, अंदर से भी हमारी चीज़ है। इतना चीज़ी बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने इसको घर पर बनाया है प्लस तवे पर बनाया है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा और बहुत जल्दी ही बन जाता है, बहुत कम टाइम में बनता है। अब आप देख सकते हैं ये दिखने में मेरा पिज़्ज़ा कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। अब मैं इसको अराउंड 5 मिनट्स के लिए एक लिड से ढककर रख दूंगी। कि अगर आपके पास इस तरीके की कोई लिड नहीं है तो आप इसको नॉर्मल अपने घर पर जो आपकी प्लेट होती है आप उससे भी ढककर रख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मेरा लिड में दिखाई दे रहा है ये मेरी सारी ऊपर की जो इसमें मोज़रेला चीज़ है वो सारी मेल्ट हो गई है। कितना सुंदर मेरा पिज़्ज़ा दिखाई दे रहा है। और ये एक बात ध्यान रखनी है, हमको गैस की फ्लेम बिल्कुल लो ही रखनी है। अब ये मेरा सीख चुका है। अब मैंने अपनी गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। इसको 2 मिनट और इस तरीके से ही ढका हुआ रहने देती हूँ जो कि अच्छे से अंदर तक मेरा बन जाएगा। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। प्लेट में निकालने के बाद में मैंने इसको पिज़्ज़ा कटर से काट लिया है। आप देख सकते हैं मेरा ये घर पे बना हुआ पिज़्ज़ा कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। प्लीज़ इस तरीके से अपने घर पर बनाइएगा और अपनी फैमिली के साथ में आप इस पिज़्ज़े को एंजॉय कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो फ्रेंड्स।